Hi guys, welcome. Good evening everybody. So guys, am I visible and audible to everybody? How are you guys? Let me see who all are here. Guys, welcome to the class. Hi Sayed. You are Lazina? Yes, I remember your name is Lazina. Hi Lazina. How are you guys? How was your day guys? So guys, am I visible and audible to everyone? Do let me know in the comment section, right guys? So guys, the chapter or the content that we are going to cover today is full chemistry revision with a DAB, right guys? Guys, I still cannot see your comments, so I don't know whether we are connected or not. So please post in the comments so that I know that we are connected and we are good to go, right guys? How are you? Yes guys. So hi Kiara, how are you? How was your day guys? Are you in happy mood? You're good mood, you're in good mood to study, right? Because we know happy minds can learn better, right guys? Hi Gruhashree beta, I'm wonderful. How are you Vikas Verma? Hi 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 everyone. Mafia Gaming, aapka naam to batao zara. Ma'am, I'm Geetika Juneja. Hi Geetika, how are you? You are a new student, welcome to the class. And I really hope that you're going to love the session today. Guys, this is an amazing session where we are going to cover all the chapters of chemistry from class 7. So it will be like a quick revision so that before you go to your next class, you will have a backup or the content of the previous class, okay? All the things that you need to understand before going to the next class, right guys? हाय मैम, मेरा तो पता होगा ना. यस यस माय डियर स्टूडेंट, मुझे याद है आपका नाम फिजा फातिमा है, राइट? राइट एस ओमनिया योर फातिमा. यस हाय उन्नति मैम, मेंटी इज देयर? नॉट इन दिस वन. 8 PM पे हम इस पूरे जो भी सिलेबस अभी हम कवर करेंगे इसका मेंटी करेंगे 8 बजे गाइस, ठीक है? अभी राइट नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू डू द रिविजन ऑफ ऑल दी चैप्टर्स, राइट? ओके उन्नति मैम, क्या? यस यस गाइस, सो विद दिस अमेजिंग डैब वी आर गोइंग टू स्टार्ट. कम ऑन गाइस, गिव मी अ डैब इन द कमेंट सेक्शन. थैंक यू फातिमा. हाय रिया, हाय एवरीबॉडी. कम ऑन गाइस, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में कूल सा डैब दे दो सो दैट आई नो दैट वी आर इक्वली एक्साइटेड टू कवर द कंप्लीट केमिस्ट्री इन वन गो. Yes guys, but you'll have to stay attentive throughout the class because we need to cover up all the topics, right guys? And guys, I'm looking in the other direction. Why? Because I'm reading your comments, okay? Because I don't want any comment to be missed, right guys? Yes. Okay guys, so come on, give me a dab in the comment section. Give me a dab in the comment section, right guys? So are we ready for the full chemistry revision? Yes. So those of you who are joining with me for the very first time, I would like to introduce myself guys. I am Sonakshi Kaushik and I am going to be your science mentor, and I have done my graduation from Miranda House, Delhi University. I have done my master's in chemistry from NIMS University. Ma'am, always ready. Great Harshita, great everybody. Yes, so everyone is ready. Great. So chalo. Also guys, I have mentored over 5,000 students and I have done editing of chemistry books for classes 6 to 12. Okay guys? Or guys, my code is SONA10. Okay? I hope everybody remember SONA10 ka code song. Sona kitna sona hai, sone jaisa mera code. So, don't forget to use this code guys. Also guys, I am taking classes on 2 channels, Unacademy 7, Unlearn 6 to 8. Dono ka schedule dekh lijiye or take a screenshot of it. Also guys, don't forget to join the Telegram group, right? Because yes, Arkam, I remember you, and Rishi, of course I remember your name, right? So chalo guys, ye Telegram group join kar lena, because isi ke, this is the only source of communication that we have. कोई भी क्लासेस के टाइमिंग, चैनल के लिंक्स, जो भी चीज़ें होती है, आई पोस्टेड ऑन दीज टू टेलीग्राम ग्रुप. सो हाउ वी कैन जॉइन दिस टेलीग्राम ग्रुप? वी कैन जॉइन दिस टेलीग्राम ग्रुप बाय, देखो मेरे सेंटी अरकम का सेंटी सा कमेंट, एक ही कमेंट आता है, मैम मेंटी होगा क्या? बेटा इस वाले सेशन में मेंटी नहीं होगा, इस वाले सेशन में ये एक तरह से आपका ब्रशअप है पुराने सेशन का. नाउ एवरीवन इज रेडी टू गो टू द 8th क्लास, राइट?
So before moving ahead to 8th class, I want each one of you to remember all the topics from chemistry that we have covered up till now. तो एक session में जल्दी से सारा revision करने वाले हैं हम, ठीक है? तो mentee करेंगे 8 बजे, अभी पूरा syllabus करेंगे 8 बजे से mentee करेंगे, okay guys? नहीं अविरल, मैं भूल चुकी हूँ, आप कौन है, कौन है बेटा? आज फर्स्ट टाइम क्लास ज्वाइन कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करके जाना, ठीक है? ओके अविरल एंड अरकम, ठीक है? ऑल्सो गाइज, एन अकेडमी हैज़ दिस अमेजिंग कूल फीचर विच इज़ आस्क अ डाउट वेयर इफ़ यू हैव एनी क्वेरीज रिलेटेड टू मैथमेटिक्स और साइंस, वॉट यू कैन डू, यू कैन गो टू योर अन अकेडमी लर्निंग ऐप एंड यू कैन ask your queries and this feature is beta completely free of cost, ठीक है? This is completely free of cost. Danish, I am great ma'am. Start तो नहीं किया revision अभी. No Kamlesh, we are just about to start. Yes, Rishi, I am good. Guys, and ये question पूछना कैसे है? You just have to go to your place, to your Unacademy learning app. There you can see this yellow color का question mark. इस पर क्लिक करना, देन यू विल बी आस्क टू टेक अ पिक्चर ऑफ योर क्वेरी. उसके बाद यू विल हैव टू हाईलाइट योर क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आपका डाउट है उसको एक बॉक्स के अंदर हाईलाइट कर लेना, ठीक है? एंड देन सेलेक्ट द सब्जेक्ट, जो भी उसका सब्जेक्ट है, मैथ्स का क्वेश्चन है, साइंस का है, फिजिक्स, बायोलॉजी, जो भी सब्जेक्ट है, यू जस्ट हैव टू सेलेक्ट दैट एंड फाइनली यू विल हैव टू सबमिट इट. And once you submit it, you will receive its answer in the form of a video. Okay, guys? So this is all about the Ask a Doubt thing, right? Also, guys, Unacademy has this amazing program which is Phoenix 2.0. So, guys, this is an amazing platform for top educators, right? So, in case your parents, your siblings, or your neighbors want to join Unacademy, they can fill out the forms for Phoenix 2.0 and they can get the chance to teach in Unacademy. Okay, guys? So, definitely let them know. Mafia Gaming, kya keh rahe ho? Yes, guys. So, everyone is ready for today's session. मैम मंडे को हम बीच में ही मेंटी से काम चले गए थे. क्यों क्यों दानिश? चलो गाइस, कौन कौन से चैप्टर्स कवर करने वाले हैं गाइस? हम लोग हम एंड गाइस, व्हाट इज़ द एम फॉर लाइक टारगेट? गाइस, व्हाट इज़ द लाइक टारगेट टुडे? कम ऑन, कमेंट्स में जल्दी से बता दो कि लाइक टारगेट क्या है. उसके बाद हम लोग रिवीजन की ट्रेन पकड़ेंगे और रिवीजन की ट्रेन में बैठ करके हम पूरा केमिस्ट्री कवर करेंगे. यस कमलेश, मैम मुझे क्रिएटिव कॉर्नर फ्री सब्सक्रिप्शन नहीं मिला. ओके ऋषि, आई एम टेकिंग अ स्क्रीनशॉट ऑफ योर कॉमेंट and I will let my team know and they will get back to you and no need to worry, they will give you your free subscription. You have asked 7 questions, right? Ma'am, 50 is the like target. Chalo, theek hai beta. Aim for likes is 50 likes today. Okay guys, dekhte hain if we can achieve these many likes or not. So let's start. The chapters that we are going to cover are fiber to fabric, acid bases, physical chemical changes and heat. ये 4 चैप्टर है गाइस जो हम कवर करने वाले हैं. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग. हाय शुभी, यू आर बैक, ग्रेट. मैम आई आस्क 9 डाउट्स. कोई बात नहीं ऋषि, मिल जाएगा, नो नीड टू वरी, आई विल फॉरवर्ड इट टू माय टीम एंड दे विल गेट बैक टू यू. मैम आप मेरा नाम भूल गए. निरंजन, यस बेटा, यू विल हैव टू रिमाइंड मी वंस अगेन सो दैट, यस गो अहेड. चलो आगे चलते हैं गाइस. फाइबर टू फैब्रिक, अभी फाइबर की जर्नी देखते हैं कि फाइबर से फैब्रिक कैसे बनता है. गाइस जो थिनेस्ट स्ट्रैंड होता है, द थिनेस्ट स्ट्रैंड विच इज़ यूज्ड टू मेक क्लोथ्स इज नोन एज फाइबर. ओके गाइस, थिन स्ट्रैंड, एक धागा जो होता है उसको हम कहते हैं फाइबर. ओके गाइस, एंड फाइबर से मिलके हमें मिलता है फैब्रिक. एंड कैन एनीवन टेल मी the definition for fabric? Guys, what do we mean by fabric? Can anyone tell me in the comments that what do we mean by fabric? Guys, come on. Ma'am, मुझे creative corner का free subscription नहीं मिला. बेटा आपको भी नहीं मिला अंशु? Okay, I am taking your screenshot as well. I will share it with my team and they will get back to you. Okay guys, no need to worry, जिसको नहीं मिला मिल जाएगा. Okay, चलिए. सो गाइज, कैन एनी वन टेल मी इन द कॉमेंट्स दैट वॉट डू वी मीन बाय फैब्रिक? अविरल, ये डेफिनेशन एग्जाम में लिखकर के आओगे तो आपको मिलेगा 0 अंडा.
Anshu Juneja, I've noted your name. I will tell them. नहीं पारस, मटेरियल नहीं होता. रॉन्ग गाइस. फैब्रिक की डेफिनेशन, मतलब फैब्रिक इज अ पीस ऑफ क्लॉथ. सिंपली कोई भी पीस ऑफ क्लॉथ इज नोन एज फैब्रिक. सो गाइस, अ पीस ऑफ क्लॉथ, अ सिंपली अ पीस ऑफ क्लॉथ. मैम मैं अंडा नहीं खाता हूँ, प्योर वेज हूँ. तो आप तो भूखे रह जाओगे, क्योंकि आपको इस डेफिनेशन पे तो जीरो अंडा ही मिलेगा. हाय डीपी, हेलो. शी इज बैक विद अमेजिंग डैब. ग्रेट गाइस. हाय प्रथम. यस दानिश मैम, प्लीज वेट मैम, टाइपिंग कर रहे हैं हम. क्या टाइपिंग कर रहे हो? कुछ टाइपिंग नहीं करना है. सुनो ध्यान से. अ पीस ऑफ क्लॉथ इज नोन एज फैब्रिक. अभी देखो, अगर मैंने एक कॉटन का फैब्रिक लिया, कई बार उसमें से ऐसे धागे निकले होते हैं ना बेटा, उसको खींच के बाहर निकालो तो वो जो स्ट्रैंड लूज थ्रेड निकल के आएगा, दैट इज नोन एज अ फैब्रिक. ओके, दैट इज नोन एज अ फाइबर. ओके गाइज, दैट इज नोन एज अ फाइबर. अभी फाइबर को हम ऐसे ऐसे स्प्लिट करेंगे तो इट विल ब्रेक डाउन इंटू, जो उससे भी छोटा होता है उसको क्या कहते हैं गाइज? कैन एनीवन टेल मी व्हाट डू वी कॉल इट? फाइबर. मैम माय नेम इज गीतिका जुनेजा एंड नॉट अंशु जुनेजा, इट इज माय मदर्स आईडी. ओके गाइज, सो दिस इज ऑल अबाउट फाइबर एंड फैब्रिक गाइज. ओके गाइज, नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट व्हाट आर नेचुरल फाइबर. सो गाइज, एज द नेम सजेस्ट, जो भी फाइबर हमें नेचुरली ऑब्टेन होता है, दैट इज नोन एज नेचुरल फाइबर. सो गाइज, देयर आर टू टाइप्स ऑफ नेचुरल फाइबर्स. द फर्स्ट वन इज प्लांट फाइबर एंड द अदर वन इज द एनिमल फाइबर. सो गाइज, यू हैव टू बी अटेंटिव थ्रू आउट द क्लास, बिकॉज जो मेंटी होगा, मेंटी में इसी से सारे क्वेश्चंस आएंगे जो हम अभी वाले सेशन में पढ़ रहे हैं. ओके गाइज, सो द प्लांट फाइबर्स आर द वंस विच आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम प्लांट्स, जैसे कि जूट एंड कॉटन, राइट? वेयर एज एनिमल फाइबर कौन से होते हैं? जो जिन्हें हम एनिमल्स से ऑब्टेन करते हैं गाइज. एनिमल से कौन से फाइबर्स हमें मिलते हैं? जैसे कि वूल एंड सिल्क. सो गाइज, दीज आर सम ऑफ द नेचुरल फाइबर्स विच आर ऑब्टेन फ्रॉम प्लांट्स एज वेल एज एनिमल्स. इज दैट क्लियर गाइज? इज इट क्लियर टू एवरीबडी? कम ऑन गाइज, गिव मी अ थम्स अप इन द कॉमेंट सेक्शन सो आई नो. वूल नहीं, कॉटन. बेटा कॉटन तो हमें फील्ड से मिलता है, प्लांट से मिलता है, वेयर एज वूल हमें एनिमल से मिलता है. सो इट इज कॉल्ड एज एन एनिमल फाइबर. ओके, अविरल कन्फ्यूजन है क्या अभी भी? इज इट क्लियर टू एवरीबडी? कम ऑन गाइज, इट्स क्लियर? ग्रेट ग्रेट गाइज. यस दानिश, यू आर राइट. मैम मुझे भी आंसर देना का मौका दीजिए. तो देव बेटा, देव कमेंट्स में, यू आर फ्री टू गिव आंसर्स, राइट? चलो आगे देखते हैं गाइज. सिंथेटिक फाइबर्स, व्हाट डू वी मीन बाय सिंथेटिक फाइबर्स? सिंथेटिक फाइबर्स आर दी फाइबर्स विच आर ऑब्टेन बाय प्रोसेसिंग ऑफ रॉ मटेरियल्स, ठीक है, जिन्हें हम केमिकली सिंथेसाइज करते हैं, जैसे कि नायलॉन. एंड गाइज, डू यू नो नायलॉन इज द फर्स्ट कम्प्लीटली सिंथेटिक फाइबर एंड इट वॉज फर्स्ट प्रोड्यूस्ड इन न्यूयॉर्क एंड लंडन, इसीलिए इसका नाम पड़ा नायलॉन. इजंट इट अमेजिंग गाइज? मैम मैंने गलती से वूल लिख दिया था कॉटन की जगह. एल ओ एल, अविरल एल ओ एल. मैम आई एम गोइंग टू एट. यस बेटा, इसीलिए ये रिविजन आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बिकॉज देखो सेवन्थ से एट्थ में जाओगे सब कम्प्लीटली ब्लैंक होकर के जाओगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा केमिस्ट्री में. यू हैव टू हैव सम बेस, राइट? सो अगर ये बेस क्लियर होगा तो एट्थ में सब कुछ. मैम यू आर इग्नोरिंग मी. यस सिंधुजा, आई एम इग्नोरिंग यू. यस गाइज, आई डोंट इग्नोर माई किड्स, बट यस आई इग्नोर यू. ठीक है गाइज, चलो. सिंथेटिक फाइबर्स में एक तो नायलॉन होता है, पॉलिएस्टर होता है, और कौन कौन सा होता है सिंथेटिक फाइबर? जैसे कि एक्रीलिक, राइट गाइज? सो दीज मैम, मेंटी, मेंटी होगा 8 PM. मैम 8 PM को मेंटी है ना? हाँ जी उन्नति, 8 PM पे मेंटी भी होगा. यस गाइज, मैम आई एम गोइंग टू सेवन्थ, तो आपके लिए भी बहुत ज़रूरी है बेटा, बिकॉज ये एट्थ क्लास के सेवन्थ क्लास के सारे चैप्टर्स होने वाले हैं. यस गाइज, चलो आगे चलते हैं. सिंथेटिक फाइबर्स, अभी देखो गाइज, ये सिंथेटिक फाइबर्स हैं,
सिंथेटिक फाइबर्स को मैन मेड फाइबर्स भी कहते हैं। इसकी एग्जाम्पल्स हैं नायलॉन, पॉलिएस्टर, पॉलीथीन, पॉलीप्रोपाइलिन एंड रेयन। वेयर एज नेचुरल फाइबर दो टाइप्स के होते हैं, प्लांट फाइबर, एनिमल फाइबर। इनके एग्जाम्पल्स वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, राइट गाइज। चलो आगे चलते हैं, अभी एनिमल फाइबर देखते हैं। दो टाइप के एनिमल फाइबर गाइज हमने पढ़े हैं, वूल एंड सिल्क। ये जो वूल है ये किससे मिलता है? गोट, शीप, याक एंड डू यू नो रैबिट और कैमल से भी हमें वूल मिलता है गाइज। यस, रैबिट एंड कैमल से भी हमें वूल मिलता है, यस। एंड सिल्क किससे मिलता है? सिल्क मिलता है हमें कोकून्स ऑफ द सिल्क वॉर्म, कोकून्स ऑफ द सिल्क वॉर्म, यस गाइज। याक से भी मिलता है, वेरी गुड वेरी गुड माई इंटेलिजेंट किड्स, यू आर अमेजिंग, ग्रेट गाइज। अल्पाका से भी मिलता है, वेरी गुड ग्रेट गाइज। चलो गाइज अभी देखते हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग क्या होता है। अभी गाइज सिलेक्टिव ब्रीडिंग में हम जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं, ऑफस्प्रिंग माने एनिमल्स के बेबीज, दे आर नोन एज ऑफस्प्रिंग्स। तो जब भी हम पेरेंट्स को सिलेक्ट करते हैं जिससे कि उनके बेबीज़ के, उनके ऑफस्प्रिंग्स के हमें डिज़ायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स मिल सके, उस प्रोसेस को हम कहते हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग। ओके गाइज, हाय मैम, आई एम चेतना। हाय चेतना, हाय निहाल, हाय पारुल, यस अंगोरा गोट भी होता है। मैम 8 PM पे किस उस पर टॉपिक होगा? टॉपिक होगा मेंटी का बेटा 8 बजे। अभी जो हम फुल केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं ना, ये फुल केमिस्ट्री में से आपका क्विज होने वाला है, ठीक है? सो बी देयर, दैट विल बी पार्ट टू ऑफ आर कंप्लीट केमिस्ट्री रिविजन। ओके गाइज, इज दैट क्लियर माई फ्रेंड्स? इज दैट क्लियर? यस। ओके गाइज, मैम चेतना मसाला, ऋषि किसी के नेम पर इतना जोक नहीं मारते हैं, तुम्हें बहुत हंसी आती है सबके ऊपर कॉमेडी करके। हाँ मैम, आई एम दिव्या, वाई आर यू एग्नोरिंग मी? बेटा आई लव टू एग्नोर माई चिल्ड्रन, यस, एंड दैट्स वॉट आई डू, आई कॉल यू एवरी डे एंड देन आई एग्नोर यू, राइट गाइज? ई जी जी एग्नोर, ठीक है गाइज, आई एम एग्नोरिंग यू। मैम बायोलॉजी की कब होगी? कल करेंगे बायोलॉजी, ठीक है? कल 8 बजे बायोलॉजी करेंगे और 6 बजे फिजिक्स, 6 बजे करेंगे गाइज फिजिक्स एंड 8 बजे करेंगे कल हम बायोलॉजी। सो बी देयर, राइट गाइज? मैम आज बहुत सारे इग्नोर किए, यस गाइज। सो सिलेक्टिव ब्रीडिंग सबको समझ में आ गया। जब भी हम पेरेंट्स को सिलेक्ट करते हैं उनके स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए जो कि उनके ऑफस्प्रिंग्स में मिले, उसको हम कहते हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग। अभी देखो जैसे याक है तिब्बत में और लद्दाख में मिलता है, अंगोरा वूल हमें किससे मिलती है? अंगोरा गोट से। ये कहाँ पे मिलते हैं बेटा? जम्मू एंड कश्मीर, ज़्यादातर हिली रीजन्स में, ठीक है? उसके बाद गाइज अंडर फर ऑफ कश्मीरी गोट जिससे हमें पश्मीना शॉल मिलता है, देन फर ऑफ कैमल एंड अल्पाका कहाँ मिलता है? साउथ अमेरिका में। इन छोटी छोटी डिटेल्स को ध्यान से सुनना क्योंकि मेंटी में इसी से क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है? मैम यू फॉरगॉट मी, वानी पवार। नो बेटा, आई कैन नॉट फॉरगेट एनीबडी, बट आई कैन नॉट रीड ऑल दी कमेंट्स एट वंस, राइट? ओके, यस मैम यू एग्नोर। कैनपी, कैनपी कहाँ से है? कल फॉरेस्ट वाले चैप्टर में पढ़ा था। चलो गाइज आगे चलते हैं। वॉट इज रियरिंग गाइज? रियरिंग मीन्स टेकिंग केयर ऑफ एनिमल्स। तो गाइज बाय रियरिंग ऑफ शीप और एनी अदर एनिमल वी मीन टू लुक आफ्टर इट बाय प्रोवाइडिंग दैम फूड, शेल्टर एंड हेल्थ केयर। और जो लोग उन शीप का ख्याल रखते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? शेफर्ड्स। ओके गाइज, वी कॉल देम शेफर्ड्स, ठीक है? मैम डू यू रिमेम्बर मी और नॉट? आई डोंट नो व्हाट यू गाइज आर सेइंग। तो गाइज वूल की प्रोसेसिंग क्या होती है? सबसे पहले शियरिंग की जाती है। शियरिंग मतलब रिमूविंग द फर। जब भी हम फर रिमूव करते हैं एनिमल के स्किन से, इट इज़ कॉल्ड एज शियरिंग। सेकेंड प्रोसेस इज काउरिंग, इट मीन्स क्लीनिंग, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारा डर्ट, ग्रीस एट्सेट्रा होता है। अरे वाह, क्या बात है डीपी, 40 out of 40 आएंगे आपके, ऑसम। चलो उसके बाद करते हैं गाइस सॉर्टिंग। सॉर्टिंग में जो फाइबर्स होते हैं उनको हम सॉर्ट करते हैं ग्रुप्स में जो सेम तरह के दिखते हैं। उसके बाद वी रिमूव दी बर्ड्स,
जो उसके ऊपर छोटे छोटे पार्टिकल्स बन जाते हैं उसको रिमूव करते हैं, उसके बाद उनकी डाइंग की जाती है इनटू डिफरेंट कलर्स, बिकॉज जो नेचुरली ऑब्टेन वूल होता है ना वो ज़्यादातर वाइट, ब्लैक या ब्राउन कलर का होता है, तो उसको हम लोग वो भी कर लेते हैं। आए नहीं मैम, आएंगे नहीं, आ गए। अरे वाह, रियली आपको मार्क्स भी पता लग गए अपने, वाह। ऑल्सो गाइज, जो लोग सॉर्टिंग करते हैं ना फाइबर्स की, उनको ना एक डिजीज़ होने के चांसेस रहते हैं, स्किन डिजीज़, विच इज़ नोन एज सॉर्टर्स डिजीज़। और ये जो सॉर्टर्स डिजीज़ होता है ना, दिस कैन बी फेटल, सॉर्टर्स डिजीज़। और ये किसकी वजह से होता है? इट इज़ ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ अ बैक्टीरियम, उस बैक्टीरियम का नाम होता है एंथ्रेक्स। मैम, द फर्स्ट प्रोसेस इज शियरिंग, देन इट्स स्काउरिंग इज डन, एंड देन रिमूविंग द बर्ड, देन डाइंग, एंड फाइनली मेकिंग यार्न। येस पारुल, यू आर राइट, ग्रेट। सो आई होप फाइबर टू फैब्रिक में अभी किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, राइट गाइज। नाउ गाइज, इन केस यू हैवंट ऑलरेडी डाउनलोडेड द अनअकैडमी, इन केस यू हैवंट ऑलरेडी डाउनलोडेड द अनअकैडमी लर्निंग ऐप, वॉट यू गाइज कैन डू, यू कैन डाउनलोड इट फ्रॉम योर एंड्रॉयड प्ले स्टोर, विच इज़ कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट। एंड ये ऐप डाउनलोड करने के बाद क्या होता है, ये ऐप डाउनलोड करने के बाद यू कैन फॉलो योर फेवरेट एजुकेटर्स, यू कैन वॉच द स्पेशल क्लासेज कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है गाइज। मैम, इट इज़ क्रिस्टल क्लियर, वाह गाइज वाह, क्रिस्टल क्लियर, प्लैटिनम क्लियर, ग्रेट, फिर तो बहुत बढ़िया। मैम, होली प्रीपोन, होली होली तो कल गई, कौन सी दुनिया में हो। तो गाइज, अन अकेडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना, उसके बाद प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स देखो। यू विल गेट टू लर्न फ्रॉम इंडियाज बेस्ट एजुकेटर्स, यू विल गेट टू हैव लाइव इंटरैक्टिव क्लासेस, आपको मिलते हैं लाइव टेस्ट एंड क्विजेस, स्ट्रक्चर्ड पीडीएफ कोर्सेज मिलते हैं। ऑल्सो गाइज, माई कोड इज सोना10, इसको यूज़ कर लेना और 10% डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। सो गाइज, सोना कितना सोना है, सोने जैसा मेरा कोड। मैम, 50 इज द लाइक टारगेट, ओके पारुल, गो अहेड एंड कॉल योर फ्रेंड्स, उनको बोलो जल्दी से आकर के लाइक कर दें, ठीक है। मैम, आई एम सिंधु जा, प्लीज़ आई एम, प्लीज़ कैन यू वेलकम मी मैम। येस, नो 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 सिंधु, आई कैन नॉट वेलकम यू बिकॉज आई एम इग्नोरिंग यू, राइट। सो जिनको हम इग्नोर करते हैं उनको हम वेलकम नहीं करते हैं, राइट, एम आई राइट गाइज। क्या बात है किड्स, मस्ती, 98.9% इतने मार्क्स, OMG। सो गाइज, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स देखो, प्लस सब्सक्रिप्शन वाले सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, साथ में यू गेट टू हैव अ पर्सनल मेंटोर एंड लाइव डाउट सॉल्यूशन, ठीक है, ओके। उसके बाद गाइज, दीज आर द प्राइजेज ऑफ द प्लस सब्सक्रिप्शन, डिफरेंट ड्यूरेशन के हैं, 24 मंथ, 18 मंथ, 15 मंथ, कोई सा भी ले सकते हैं, लेकिन अगर इफ़ यू आर गोइंग फॉर दी longest duration वाला course, you will get maximum benefit. Thanks ma'am, you're welcome beta. Yes ma'am, we ignore, yes guys, we do ignore each other. Then guys, these are the prices of the iconic subscription. You guys can compare the prices before and after applying your educator's code, and don't forget to use my code which is SONA10, okay guys. और guys, ये क्या देख रही हूँ मैं, 30 students are watching and there are only 27 likes. Is that so guys? Are you going to do this to me? Really? Ma'am, you don't ignore you and ignore anyone. Yes, Sindhu, you know that already. We are just kidding. Also guys, if you want to watch free special classes and you want to attend free test series, you can get them by applying my code which is SONA10. Okay, ma'am, is there mentee? Yes, there is mentee. At 8 PM, ठीक है गाइज। चलो अभी देखते हैं एसिड बेसिस एंड सॉल्ट। गाइज, ये बैकग्राउंड कैसा लग रहा है, चलो मैं पूछ ही लेती हूँ, जब कोई बता ही नहीं रहा तो आई हैव टू आस्क इट ऑन माई ओन, राइट गाइज। डू यू लाइक दिस बैकग्राउंड गाइज? अभी करते हैं एसिड्स बेसिस एंड सॉल्ट। मैम, मुझे क्रिएटिव, अरे गीतिका जुनेजा बेटा, मैंने आपका नाम नोट कर लिया है, आई विल गिव इट टू माई टेक्निकल टीम एंड दे आर गोइंग टू कॉन्टैक्ट यू, ठीक है बच्चा। मैम सिंधुजा, मैम इग्नोर करती हैं सिर्फ एक स्टूडेंट को और वो मैं हूँ। येस, मैं सिर्फ और सिर्फ अविरल को इग्नोर करती हूँ, बाकी मैं किसी भी स्टूडेंट को इग्नोर नहीं करती। येस पारुल सिंह, मैम बैकग्राउंड इज गुड, ओके गाइज। तो अभी देखो एसिड्स बेसिस एंड सॉल्ट देखते हैं। एसिड्स सावर टेस्ट के होते हैं, बेसिस आर बिटर इन टेस्ट,
और जो बेसिस होते हैं दे आर सोपी टू टच, और जितने भी खट्टे फ्रूट्स या होते हैं उनके अंदर एसिड्स प्रेजेंट होता है, ठीक है गाइस। और जब भी एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं दे रिएक्ट टू गिव सॉल्ट्स, ठीक है। सो ये हो गया एसिड बेसिस का बेसिक। अभी देखते हैं डिफरेंट चीज़ों में कौन सा मैम बैकग्राउंड लुक रेड इन कलर एंड सी। ओके मैम आई लाइक द बैकग्राउंड। ओके गाइज आई ऑल्सो लाइक द बैकग्राउंड। रेड दिख रहा है गाइज, मैंने तो ये पिंक करा था, ये रेड लग रहा है क्या? किसको रेड लग रहा है? मैं मेंटी हो गया क्या? आर्या यादव यस मेंटी हो गया, शुरू के 20 मिनट्स में वी हैव डन मेंटी। आर्या आप लेट हो गए हो, मेंटी हो चुका है। एम आई राइट गाइज? अविरल सिंधु प्लीज टेल आर्या दैट मेंटी हो चुका है। मैम इज दिस क्लास ओनली फॉर इंडियंस? आई डोंट नो मैम, हो सकता है। गाइज दिस इज पिंक, दिस इज नॉट रेड। किसने कहा रेड? मैम यू आर राइट, यस आई नो मेंटी हो चुका है गाइज। तो अभी जो बच्चे अभी ज्वाइन कर रहे हैं अब मेंटी नहीं होगा, अब दूसरी क्लास में मेंटी होगा, राइट? ओके गाइज अभी देखो डिफरेंट सब्सटेंसेस में कौन कौन से एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। हाँ हाँ अविरल ने कहा, ओके ओके मैम इट्स ऑरेंज। ऑरेंज क्या हो गया गाइज? मैम इट्स पिंक एंड नॉट रेड, यस फारुल कम ऑन टेल देम। मैम गुलमीत, हाय गुलमीत। चलो अभी देखो जो लेमन होता है ना, लेमन के अंदर कौन सा एसिड होता है? सिट्रिक एसिड। टमाटोज के अंदर होता है ऑक्सैलिक एसिड। ग्रेप्स के अंदर टार्टरिक एसिड। मिल्क के अंदर लैक्टिक एसिड। एंट के अंदर, ये देखो कितनी खतरनाक एंट की पिक्चर लगाई है गाइज मैंने। एंट बहुत तेज काटती है और जब वो काटती है तो उसके स्टिंग में होता है फॉर्मिक एसिड, और जब वो फॉर्मिक एसिड आपके स्किन में इंजेक्ट होता है तो बहुत तेज उसमें इचिंग होती है, राइट? काटा है किसी को एंट ने? किसी को किसी खतरनाक एंट ने काटा है? चलो जल्दी से कमेंट्स में बताओ किस किस को एंट ने काटा हुआ है। गाइस बहुत खतरनाक एंट्स होती हैं इस दुनिया में, डू यू नो दैट? बड़ी बड़ी साइज की भी एंट्स होती हैं, उनके स्टिंग में होता है फॉर्मिक एसिड। थैंक यू किड्स मस्ती, थैंक यू सो मच, यू गॉट इतने सारे अच्छे मार्क्स बिकॉज ऑफ अन अकेडमी। नहीं नहीं प्रॉपर पिंक है करण, प्रॉपर पिंक कलर लिया है मैंने, नो मिक्सचर ऑफ रेड। यस मैम गैंग ऑफ रेड एंट्स है ना खतरनाक होती है ना ऋषि। आई टोल्ड यू मैम मेरे को एंट ने काटा, मैंने उसको काटा। ये अविरल ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता ऐसा। उसके बाद गाइज एप्पल्स के अंदर होता है मैलिक एसिड एंड विनेगर के अंदर होता है एसिटिक एसिड। अभी कोई गलती नहीं करेगा इसमें, ठीक है? चलो आगे चलते हैं गाइज। अभी कुछ एसिड्स के यूजेस देखते हैं। जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है ना, इट इज़ यूज टू रिमूव रस्ट फ्रॉम मेटल्स, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड ना ऑटोमोबाइल जो बैटरीज होती हैं उसमें यूज़ होता है, फर्टिलाइजर्स में, पेंट्स में, प्लास्टिक में और डाइज में भी यूज़ होता है, ठीक है। मैम इज देयर मेंटी? फयाज मेंटी हो चुका है, आप लेट हो गए क्लास में। गाइज लेट क्यों आए? मेंटी हो गया है। एम आई राइट गाइज? क्या नाम है उसका, क्या नाम था गाइज? हाय कहा हो गया ना, फुगेट अभी तो मैं। हाँ सिंधु, सिंधु हो गया है ना मेंटी? हाय अर्णिमा गुप्ता, सिंधु, अविरल कम ऑन टेल अदर किड्स की मेंटी हो चुका है। हाय सनी, राजन यस। अरे अरे अर्णिमा गुप्ता इतने सारे नकली दिल, आई कैन नॉट टेक देम। मैम देयर इज नो स्कूल ओपन, स्कूल खुले ही नहीं, क्या बात है गाइज? वेरी गुड, यस मैम मेंटी इन द नेक्स्ट क्लास 8 PM वाली क्लास में, वेरी गुड। सो गाइज नाइट्रिक एसिड फर्टिलाइजर्स में, प्लास्टिक्स में, फोटोग्राफिक फिल्म्स, एक्सप्लोजिव्स एंड डाइज में यूज होता है। एसिटिक एसिड इज यूज एज अ फूड सप्लीमेंट, ठीक है। मैम इज दिस क्लास? ओके गाइज बेसिस जो होते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है NaOH, बहुत बड़ा लिख दिया ना गाइज मैंने। इट इज़ यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ पेपर, सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। गाइज कौन कौन ट्रैवल करते टाइम अपने पास पेपर सोप रखता है? आपको मालूम है वो पेपर सोप बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस का यूज़ करते हैं। बेसिस के अंदर गाइज OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, देखो सब में है। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एमोनियम हाइड्रोक्साइड, सब में OH ग्रुप है। यस मैम कैसे सवाल है भाई, यूट्यूब पे भी कोई क्लास कर सकते? वही तो अविरल आई एम थिंकिंग। शुभी मैम यू आर दी बेस्ट,
एंड आप याद रखना मैम, मैं आपको मस्का नहीं लगा रही। थैंक यू सो मच गाइज मुझे मस्का नहीं लगाने के लिए। वैसे बहुत सारे बच्चे तो मस्का लगाते हैं मुझे, आई नो दैट, बट शुभी नहीं लगा रही है। चलो मान लिया मैंने, ठीक है। यस चलो आगे चलते। मैम आई कीप पेपर सोप वाइल ट्रैवलिंग। यस पारुल, गुड गुड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लास्टर में यूज़ होता है, एंट एसिड की तरह मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यूज़ होता है। गाइज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? पेपर सोप। पेपर क्या नहीं, पेपर सोप। यस गाइज, एंड अमोनियम हाइड्रोक्साइड इज यूज एज अ क्लेंजिंग एजेंट एंड इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ फर्टिलाइजेशर्स। फर्टिलाइजर्स, नॉट, क्या बोला मैंने, फर्टिलाइजेशर्स, फर्टिलाइजर्स गाइज, फर्टिलाइजर्स, ठीक है। मैम एक से स्कूल रीओपन, कोई बात नहीं मुस्कान, इट्स ओके, स्कूल तो खुलने ही है ना। अभी इंडिकेटर्स देखते हैं गाइज। इंडिकेटर वर्ड का मतलब देखो, वो चीज़ जो हमें इंडिकेट करे, हमको इशारा दे कि कोई सब्सटेंस एसिड है या बेस है, उसको हम कहेंगे इंडिकेटर गाइज। अभी इंडिकेटर्स दो तरह के होते हैं, एक होते हैं नेचुरल इंडिकेटर्स एंड दूसरे होते हैं गाइज सिंथेटिक इंडिकेटर्स। हेलो मृत्युंजय सिंह, इतने सारी प्यारी प्यारी स्माइल आपने मेरे को दी है, थैंक यू सो मच। सो गाइज देयर आर टू टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स, नेचुरल इंडिकेटर्स एंड, मैम स्कूल को बंद कर देना चाहिए। अच्छा ओके, देखते हैं बेटा क्या होता है। मैम आई एम संगीता त्रिपाठी। ओके संगीता, हाय अंशिका। मैम मैं इधर दौड़ के आई हूँ, इतना लेट, वो भी मेंटी हो चुका है अभी। अभी तुम लोग क्या करोगे, मेंटी तो हो चुका है, टॉपिक समझो अब खाली। सो गाइज देर आर टू टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स, नेचुरल एंड सिंथेटिक इंडिकेटर्स। नेचुरल इंडिकेटर्स में हमने पढ़ा है अबाउट चाइना रोज, और कौन सा इंडिकेटर इंपॉर्टेंट है गाइज नेचुरल में? टर्मरिक। टर्मरिक जो होता है गाइज, एसिड के केस में देर इज नो कलर चेंज, बट इन केस ऑफ बेसिस जो येलो कलर का टर्मरिक होता है, इट इज चेंज इंटू रेड कलर, ठीक है। मैम एज वी के नॉट टेस्ट एंड टेल वेदर इट इज अ बेस और एसिड, दैट इज वाई वी यूज इंडिकेटर्स। यस गाइज, तो क्योंकि अभी हम हर एसिड और बेस को टेस्ट करके तो नहीं देख सकते, बिकॉज इट कैन बी कोरोसिव इन नेचर, राइट। दैट इज वाई गाइज वी यूज केमिकल सब्सटेंसेज विच आर कॉल्ड एज इंडिकेटर्स, ठीक है। मैम मुझे आपसे मिलने का मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर मिलूंगी जिस दिन मैं IAS बनूंगी। ओ थैंक यू सो मच शुभी, थैंक यू। चलो गाइज आगे चलते हैं। अभी देखो, चाइना रोज को जब हम वाटर में बॉईल करते हैं तो उसका पिंक कलर वाटर में आ जाता है। अभी इसके अंदर हम बेस डालेंगे तो उसका कलर चेंज क्या होगा, यहाँ इमेज में देखो, उसका कलर चेंज हो जाएगा। मैम आई एम न्यू, कॉल मी डेलिना। ओके हाय डेलिना, हाय कार्तिक। सो गाइज बेस का अंदर इसका कलर हो जाएगा ग्रीन, वेयर एज एसिड के अंदर इसका कलर हो जाएगा मजेंटा या डार्क पिंक। ओके गाइज, सो दिस इज द कलर चेंज विच इज ऑब्जर्व इन केस ऑफ मी ऑल्सो। यू ऑल्सो वॉन्ट टू बिकम एन IAS, ग्रेट गाइज, ऑल द बेस्ट टू एवरीबडी, ऑल द बेस्ट। मैम चाइना रोज इंडिकेटर कमाल का है, तो क्या प्रूफ है कि पिंक कलर का चाइना रोज ऑरेंज कलर में 100%? इसका बेटा हमने बहुत बार टेस्ट करके देखा है, उससे पता लगता है। इसको आप प्रैक्टिकली भी करके देख सकते हैं, लेमन के साथ, बेकिंग सोडा के साथ, ठीक है गाइज, ग्रेट। चलो अभी देखते हैं सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर्स गाइज, और गाइज लिटमस जो होता है ये भी एक नेचुरल इंडिकेटर है, रेड लिटमस एंड ब्लू लिटमस। तो गाइज रेड माने खतरे का सिंबल, तो रेड कलर हमेशा एसिड्स के साथ होता है एंड ब्लू कलर हमेशा बेसिस के साथ होता है। बी फॉर बेस, बी फॉर ब्लू, तो बेसिस के साथ हमेशा ब्लू कलर होता है। ओके गाइज, अविरल मैम को समझ में नहीं आया, क्या समझ में नहीं आया मुझे? ओ अच्छा अच्छा, आपने जोक मारा कि चाइना का माल खराब होता है। गाइज कम ऑन, दैट इज अ बैड जोक गाइज, सो सॉरी, मैं आपका जोक नहीं समझ पाई। मैम अगला मेंटी कब है? अब नहीं अगला मेंटी, अब अगला मेंटी अगली क्लास में है, 8 PM। फर्स्ट मेंटी इज ऑलरेडी डन। शुभी मैम मैंने ये एक्टिविटी किया था ना, वेरी गुड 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 गुड। यस गाइज, मैम निकनेम अर्णिमा, आपको निकनेम चाहिए तो आपका निकनेम है अनु।
डू यू लाइक इट मैम? चाइना रोज, हिबिस्कस, हाँ इसको हिबिस्कस भी बोलते हैं. येस यू आर राइट अविरल. तो अभी देखो दूसरा, अभी सिंथेटिक इंडिकेटर्स देखते हैं. सिंथेटिक इंडिकेटर्स आर, दो सिंथेटिक इंडिकेटर्स हमने पढ़े हैं. फर्स्ट वन इज फिनोप्थिलीन. गुड इवनिंग भूमिका एंड ऋषि, आपका ओल्ड जोक एंड मिथाइल ऑरेंज गाइस. फिनोप्थिलीन एसिड के केस में देयर इज नो चेंज इन कलर, पर बेसिस के केस में उसका कलर ऐसा हो जाता है लाइट पिंक. ओके गाइस. मैम मेरा नाम सुनामी है. अंशिका सबको डैमेज मत करना. हाँ हाँ मुस्कान सच में हो गई मेंटी. मैम माय निक नेम शुभी. आपका नाम तो पहले से ही छोटू सा क्यूट सा है तो आपको हम शुभी ही बुलाएंगे. ओके गाइस, अभी मिथाइल ऑरेंज में कलर चेंज क्या होता है? बेसिस के केस में येलो हो जाता है, एसिड्स के केस में रेड हो जाता है. रेड एंड येलो, सो दिस इज द कलर चेंज विच इज ऑब्जर्व्ड इन केस ऑफ, विच इज ऑब्जर्व्ड इन केस ऑफ मिथाइल ऑरेंज. मैम मेंटी हो गई. यस मेंटी हो गई ऋषि. गाइस मेंटी हो चुकी है. मैम आप जो पढ़ाती हो ना वो मेरे को अच्छे से समझ में आता है. अच्छा इज दैट सो मृत्युंजय, थैंक यू सो मच. गाइस लाइक टारगेट अचीव करना है, अभी तक सिर्फ 35 लाइक्स हुए हैं. कहाँ हैं आपके फ्रेंड्स? यस गाइस यस मेंटी हो चुका है. चलो आगे चलते हैं. न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. न्यूट्रलाइजेशन मतलब न्यूट्रल हो जाना, ये ना वो एसिड रहेगा ना वो बेस रहेगा. सो व्हेनेवर एसिड्स रिएक्ट विद बेसिस दे प्रोड्यूस सॉल्ट एंड वाटर. ओके गाइस, सो दिस इज नोन एज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. मैम फिर भी आप एक नेम दे दो. दिस इज मैम प्लीज. ओके शुभी, ओके लेट मी थिंक, मैं सोच के बताती हूँ अभी, ठीक है? यस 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 कार्तिक मैम. श्रेया नेम इज श्रेया. ओके ओके ग्रेट गाइस. क्या बात है कार्तिक मैम, आज आपने हाँ मैंने उसको मना किया था. मैम आपका अगला मेंटी कब है? फयाज नहीं है बेटा आज अगला मेंटी, दूसरी क्लास में है. एक मेंटी हो चुका है गाइस, टाइम से नहीं आओगे तो यही होगा. सो गाइस न्यूट्रलाइजेशन कहाँ कहाँ यूज होता है? एंट के स्टिंग को न्यूट्रलाइज करने के लिए, इनडाइजेशन को ट्रीट करने के लिए, सॉइल के ट्रीटमेंट के लिए, एंड ऑल्सो इन द ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज वेस्ट. ओके गाइस समझ में आया? अभी देखो एंट ने आपको कट किया, स्टिंग करा, तो उसमें फॉर्मिक एसिड इंजेक्ट कर लिया, उस पर कोई माइल्ड बेस लगा लो, जैसे कि बेकिंग सोडा लगा लिया, या फिर क्या कहते हैं उसको दूसरा वाला, कैलामाइन सॉल्यूशन. कैलामाइन सॉल्यूशन तो वो न्यूट्रलाइज हो जाता है. ठीक है मैम आपका अगला मेंटी कब है? फयाज 8 PM बेटा. क्या हुआ अर्णिमा? थैंक यू गाइज अर्णिमा, थैंक यू सो मच. ओके गाइज यस गाइज मैम मेंटी वेट करा ना मैंने, मेंटी करना था तो टाइम से 6 बजे आना चाहिए था, तो 6 बजे मेंटी हो गया. गाइज अभी हम क्या कर सकते हैं? मैम मे आई कम इन? नो डीपी, बाहर ही खड़े रहो. यस क्लास के बाहर रहो क्योंकि आप लेट आए हो. हाय यासिर, अर्णिमा नहीं अनु, अच्छा अच्छा यस यस अनु. ओके मैम वन मेंटी आई फिनिश. इस बार के विनर तो कार्तिक ही थे ना पिछले इसी वाले विनर में. ओके ओके अर्णिमा आई गॉट इट, योर नेम इज अनु नाउ. ओके चलो उसके बाद देखते हैं गाइस एसिड रेन. अभी देखो इंडस्ट्रीज से बहुत सारे हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड. तो अभी जब ये दोनों वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो दे प्रोड्यूस एसिड्स लाइक नाइट्रिक एसिड एंड सल्फ्यूरिक एसिड. दिस मेक्स द नेचर ऑफ रेन एसिडिक. ओके गाइज मैम आई एम आयुषी, प्लीज टेक माई नेम. ओके हाय आयुषी. डीपी मैम लेट नहीं आई हूँ, ब्रेक लेने गई थी. क्लास के बीच में कौन ब्रेक लेता है भाई, 1 घंटे की क्लास में किसको ब्रेक चाहिए होता है डीपी? हाँ चलो आगे चलते हैं गाइज. हीट चैप्टर. गाइज हमने 2 चैप्टर कवर कर लिया, फाइबर टू फैब्रिक हो गया, एसिड बेसिस सॉल्ट्स हो गया. इसमें से आई होप किसी को कोई क्वेरी नहीं होगी.
होगी तो 8 PM वाले क्लास में भी पूछ सकते हो, अभी पूछना चाहो तो अभी भी पूछ सकते हो, ठीक है। अभी हीट चैप्टर पढ़ते हैं गाइस। लोअर टेम्परेचर में कूल होता है एंड हाई टेम्परेचर में हीट होता है। मैम मेरा नाम सोचा शुभी, शुभी, शुभी का कैन आई कॉल यू शुभ, शुभी आपको शुभ बुला सकते हैं, कार्तिक को कोई डाउट नहीं है, ग्रेट, ऑसम गाइस, यस अनु ग्रेट, थैंक यू। चलो आगे चलते हैं गाइस, कितने लाइक्स हो गए? सिंधु यू आर बैक, ओके ग्रेट गाइस, सिर्फ 36 लाइक्स, मुझे लाइक्स डेफिशिएंसी हो रही है गाइस, मुझे लाइक डेफिशिएंसी हो रही है, जैसे लोगों को ग्लूकोज की डेफिशिएंसी हो जाती है या फिर किसी किसी मिनरल्स की, विटामिन सी की डेफिशिएंसी होती है, ऐसे मुझे लाइक डेफिशिएंसी हो रही है। कैन यू सप्लाई अ लिटिल मोर लाइक्स गाइस, कम ऑन, गो अहेड एंड कॉल योर फ्रेंड्स टू कवर दिस लाइक डेफिशिएंसी, ओके गाइस। मैम वैसे ही कुछ क्वेश्चंस पूछ, टॉपिक पूछिए से पूछ लीजिए। निहाल बात ओके, लो मैम हाथ ऊपर करने गई, ठीक है ठीक है। डीपी कूल कूल, ओके यू लव इट शुभी, ओके आई विल कॉल यू शुभ नाउ, ठीक है, यू आर शुभ। चलो अभी गाइस एक एक्टिविटी देखते हैं जिससे हमें पता लगेगा कि टेम्परेचर को, हीट को मेजर करने के लिए हमें टेम्परेचर की ज़रूरत है गाइस। टेम्परेचर इज द यूनिट या इट इज़ द क्वांटिटी थ्रू विच वी कैन मेजर द एग्जैक्ट हीट कितना है। मैम 36 लाइक, क्या आप मुझे इग्नोर कर रहे हो? आर के बेटा मैं किसी को भी कभी भी इग्नोर नहीं करती हूँ। यस गाइस, चलो आगे देखते हैं गाइस एक एक्टिविटी। फर्स्ट बीकर में मैंने कोल्ड वाटर लिया, सेकंड बीकर में मैंने हॉट वाटर लिया। मैम तेजस कह रहे, मैम कैन आई गो फ्रॉम हियर विद, हाँ डेफिनेटली तेजस, इफ़ यू वांट यू कैन लीव एनी टाइम, जिसको भी जाना है जा सकता है, पर जिसको भी चैप्टर्स कवर करने हैं दो और चैप्टर्स तो यू कैन स्टे। मैम इग्नोर नहीं, एग्नोर करती हैं। यस गाइस, सिंधु ने, अंशिका ने बिल्कुल सही बोला, आई एग्नोर, आई डोंट और नेवर इग्नोर। हाय कार्त, यस। चलो तो अभी गाइस एक हैंड को हमने कोल्ड वाटर वाले बीकर में डाला, एक हैंड को हमने हॉट वाटर वाले बीकर में, एक दो मिनट ऐसे ही रखना, उसके बाद दोनों हाथों को निकाल करके थर्ड बीकर में डाल दो जिसमें वार्म वाटर है, ठीक है। तुम लोग बहुत मजे ले रहे हो गाइस, ज्यादा मजे आ रहे हैं तुम लोगों को। मैम आई हैव लाइक योर ऑल वीडियोस, थैंक यू सो मच मैम, प्लीज टीच मोर एंड मोर, थैंक यू थैंक यू। ओके राज, दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू डू, तो यस अनु ओके। तो गाइस अभी दोनों हाथ को उस बीकर के वाटर का जो टेम्परेचर है वो अलग अलग फील होगा, सो हम कह सकते हैं कि खाली टच से हम एग्जैक्ट हीट या एग्जैक्ट टेम्परेचर का पता नहीं कर सकते हैं। सो गाइस हम कैसे मेजर करते हैं टेम्परेचर? वी मेजर टेम्परेचर बाय यूजिंग थर्मोमीटर, राइट गाइस? व्हाट डू? वी यूज थर्मोमीटर टू मेजर द एग्जैक्ट टेम्परेचर, इज दैट क्लियर? यस। चलो आगे चलते हैं, ट्रांसफर ऑफ हीट कैसे होता है गाइस? हीट ऑलवेज फ्लो फ्रॉम हायर टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर। ये वाला एग्जाम्पल मैं अक्सर आप लोगों को बताती हूँ। सपोज कीजिए पारुल है, पारुल बाहर ठंडी में खड़े होकर के रूम के अंदर आती है, वेयर एज शुभ जो है वो रजाई में बैठी है सर्दी के टाइम पे, तो शुभ के हाथ तो गर्म होंगे लेकिन पारुल बाहर से आई उनके हाथ ठंडे होंगे। अगर दोनों हैंडशेक करते हैं तो किसको किसका हाथ गर्म फील होगा? ऑब्वियसली पारुल को फील होगा कि शुभ का हाथ गर्म है ना, क्यों? क्योंकि हीट ऑलवेज फ्लो फ्रॉम हायर टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर, ओके गाइस, इज दैट क्लियर? मैम माई नेम इज सुनामी, यस सच अ यूनिक नेम यू हैव सुनामी। तो गाइस हीट हमेशा हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ फ्लो होती है। हीट ट्रांसफर के हमने 3 मेथड्स करे गाइस, कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन, ओके। कंडक्शन कब होता है? डायरेक्ट ट्रांसफर से, जैसे कोई पैन को हम गर्म कर रहे हैं तो उसका हैंडल गर्म हो जाता है, राइट? और इसके ऊपर गाइस हम किसका कोटिंग करते थे, याद है? इसका हैंडल जो बनता है किसका बनता है? डू यू रिमेम्बर गाइस? मैम व्हाट इफ वी डिप वुडन स्पून ऑन आइसक्रीम? कुछ भी नहीं होगा कार्तिक, ठीक है। 8 बजे है अनु क्लास, 7 बजे नहीं, 8 PM, ओके।
सो गाइज नेक्स्ट इज कन्वेक्शन. कन्वेक्शन कब होता है? जब ट्रांसफर ऑफ हीट होता है सेम पार्टिकल्स ऑफ द सेम मटेरियल, जैसे वाटर एट द बॉटम टू द वाटर एट द टॉप. अगर हम वाटर को बॉइल करते हैं तो नीचे वाले जो वाटर के पार्टिकल्स होते हैं वहाँ से ऊपर वाली साइड भी वाटर गर्म होता है ना, राइट? दिस इज नोन एज कन्वेक्शन. यस यस, वेरी गुड डीपी. उसका जो स्टैंड हम यूज़ करते हैं हैंडल, उसको हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक यूज़ करते हैं. वेरी गुड, ऑसम डीपी. इसका मतलब आप क्लास में अटेंटिव थे एट दैट टाइम. सो गाइज वी यूज थर्मोसेटिंग प्लास्टिक टू मेक दी हैंडल ऑफ द यूटेंसिल्स. थैंक यू सुहानी, थैंक यू. यू आर न्यू इन माई क्लास संजय, ओके वेरी गुड. लास्ट देखते हैं रेडिएशन. तो गाइज रेडिएशन रियल लाइफ में हम कहाँ देखते हैं? जो सन की हीट हम तक आ पा रही है वो रेडिएशन के थ्रू आ पा रही है, ओके? इट इज़ डन थ्रू द ट्रांसफर ऑफ हीट थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ओके गाइज. सो दिस इज ऑल अबाउट द हीट चैप्टर. आई होप इट मस्ट बी क्लियर टू एवरीबडी. अभी है हमारा केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर गाइज, विच इज फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस. दो तरह के चेंजेस है गाइज, फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस गाइज. लाइक डेफिशियंसी गाइज, लाइक डेफिशियंसी, गो अहेड एंड कॉल योर फ्रेंड्स गाइज. फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस. फिजिकल चेंजेस कब होते हैं गाइज? जब भी देयर इज नो न्यू सब्सटेंस फॉर्म. जब भी कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता है उसको हम कहते हैं फिजिकल चेंज. अगर मैंने एक पेपर लिया उसको टियर करा, तो क्या पेपर को फाड़ने के बाद कोई नया पेपर बन रहा है या कोई नया सब्सटेंस बन रहा है? नो. सो इट इज़ अ फिजिकल चेंज. वेयर एज केमिकल चेंजेस में न्यू सब्सटेंसेज आर फॉर्म. जैसे कि मैंने फूड कुक किया, तो खाना कुक होने के बाद क्या हमें वापस से वेजिटेबल्स मिल सकते हैं? नहीं मिल सकते. एंड इट इज़ कम्प्लीटली न्यू सब्सटेंस. ओके गाइज, मैम एक न्यू निक नेम दे दो ना. सिंधु कितना अच्छा तो निकनेम मैंने दिया है. नाम कौन बदलता है भाई? कोई नाम बदलता है क्या अपना? मैम मेंटी हो गया ना? यस ऋषि, मेंटी हो चुका है. यस, दूसरा मेंटी 8 बजे होगा. सो 8 बजे वाली क्लास में आ जाना. हाय मैम, आई एम न्यू इन योर क्लास. ओके रिचा मैम, आई एम बैक, खाना खाने गया था. हीट चैप्टर आपने मिस कर दिया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस. पारुल मैम, व्हेन नो न्यू सब्सटेंसेस आर फॉर्म्ड इट इज कॉल्ड एज फिजिकल चेंज. यस. सो गाइज मैम इज देयर मेंटी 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 स्पैमिंग. यस कार्तिक, देयर इज मेंटी 8 बजे. हाय श्रेया पाठक, हाउ आर यू? ग्रेट. सो गाइज फिजिकल चेंजेस में नो न्यू सब्सटेंसेस आर फॉर्म्ड एंड केमिकल चेंजेस में न्यू सब्सटेंसेस आर फॉर्म्ड. मैम मुझे पसंद है नाम बदल के. अरे बापरे, इतने सारे नाम चेंज करोगे तो मुझे तो याद ही नहीं हो पाएंगे. सिंधु मुझे तो वैसे ही बहुत टाइम लगता है. अनु नो आई एम नॉट इग्नोरिंग यू बेटा. ओके ओके ठीक है अविरल, नो प्रॉब्लम. क्लास इज गोइंग टू बी देयर ऑन यूट्यूब, यू कैन वॉच इट एनी टाइम. एंड ऑल्सो आई होप यू हैव अटेंडेड हीट वाला लेक्चर, सो यू मस्ट नो ऑल दी टॉपिक्स. चलो फिजिकल केमिकल चेंजेस में आगे देखते हैं गाइज. नेक्स्ट है गाइज फिजिकल और केमिकल चेंजेस में डिफरेंस. फिजिकल चेंजेस आर मोस्टली रिवर्सिबल, वेयर एज केमिकल चेंजेस आर इररिवर्सिबल. केमिकल चेंजेस को हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं. ओके नेक्स्ट गाइज, नो न्यू सब्सटेंसेज आर फॉर्म्ड इन फिजिकल चेंज, वेयर एज वन और मोर न्यू सब्सटेंसेज आर फॉर्म्ड इन केमिकल चेंज. देन द सब्सटेंस रिटेन्स इट्स केमिकल प्रॉपर्टीज, वेयर एज केमिकल चेंज में सब्सटेंसेज की अपनी प्रॉपर्टी लूज हो जाती है एंड दे टेंड टू गेन न्यू प्रॉपर्टीज. ओके गाइज, यस ओके ग्रेट. चलो आगे चलते हैं. सो गाइज जब भी केमिकल चेंज होता है तो या तो उसमें एनर्जी का चेंज होता है, या तो कलर का चेंज होता है, या हो सकता है कि हीट का इवोल्यूशन हो, या गैसेस का इवोल्यूशन हो, या फिर देयर इज द फॉर्मेशन ऑफ अ प्रेसिपिटेट. ओके गाइज क्या बात है, डीपी पोज मांग रही है सो दैट वी कैन हैव अ ग्रुप पिक्चर. That is actually a good idea, guys. चलो आगे चलते हैं guys. Next, ये देखो ये क्या हो रहा है. This is burning of magnesium ribbon. This is a chemical change, guys. Burning of magnesium ribbon. Burning of magnesium ribbon में क्या होता है बेटा? जब भी magnesium को oxygen के साथ reaction होता है, it tends to form magnesium oxide. तो जब भी burn हो जाता है इट बर्न्स विथ अ वाइट डैजलिंग फ्लेम.
जैसे फुलझड़ी जलती है ना गाइस, तो वैसे ही वाइट डैजलिंग फ्लेम के साथ मैग्नीशियम रिबन बर्न होता है एंड इट फॉर्म्स, उसके बाद वाइट कलर का पाउडर फॉर्म हो जाता है एंड दैट वाइट पाउडर इज कॉल्ड एज मैग्नीशियम ऑक्साइड. मैग्नीशियम ऑक्साइड, ओके गाइस. सो मैग्नीशियम रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन, ओके, इट हैज टू बी O2. सो मैग्नीशियम रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म मैग्नीशियम ऑक्साइड्स. ओके गाइस, वेरी गुड. एंड इट इज़ अ केमिकल चेंज. क्यों? देखो, पहले मैग्नीशियम था, इसकी अपनी प्रॉपर्टीज होती हैं अलग. अभी लेकिन जो नया सब्सटेंस फॉर्म हुआ वो क्या है? मैग्नीशियम ऑक्साइड. इसकी प्रॉपर्टीज कंप्लीटली डिफरेंट है. लेट्स नाचो. ऋषि, नाच रहे हो बेटा? मैग्नीशियम रिबन के बर्न होने पे कौन नाचता है? सुहानी, यस मैम आई नो. ओके बेटा, गुड, वेरी गुड. आगे चलते हैं अभी. यस शुभ, शुभ इज ऑल्सो डूइंग डैब. सो गाइज, आर यू हैप्पी टूडे? चैप्टर समझ में आ रहे हैं सभी? चलो आगे चलते हैं. नेक्स्ट गाइज, ये रिएक्शन देखो क्या हो रहा है. ये हमने लिया विनेगर, विनेगर के हमने अंदर डाला बेकिंग सोडा. गाइज वीडियो दिख रहा है? मैम फोटो डीपी मुझे भी सेंड कर देना टिकटॉक पे. टिकटॉक पे क्या बात है मैम, क्रिस्टल क्लियर, क्या बात है. चलो आगे चलो. देखो गाइज, हमने क्या किया, बेकिंग सोडा लिया, बेकिंग सोडा का रिएक्शन कराया एसिटिक एसिड विच इज़ विनेगर. तो हमने, हमें क्या मिला, एसिड, सोडियम एसिटेट, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. ओके गाइज, मैम 40 लाइक्स. यू गाइज 40 लाइक्स, ऑसम. ठीक है, ये वाला रिएक्शन भी क्लियर हो गया. बेकिंग सोडा रिएक्ट्स विद एसिटिक एसिड टू प्रोड्यूस सोडियम एसिटेट, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. इज दैट क्लियर टू एवरीबडी गाइज? इज दैट क्लियर? यस मैम, इट इज ऑल्सो ट्रू दैट वेन मैग्नीशियम रिबन इज बर्निंग वी शुड नॉट सी इट. यस बेटा फारुल, यस दैट इज राइट. क्योंकि जो उसकी लाइट होती है वो इतनी ब्राइट होती है कि आपकी आईज को डैमेज कर सकती है. सो वी यूज गॉगल्स बिफोर डूइंग दैट एक्सपेरिमेंट. ओके यस, सो आई रियली होप इट इज क्लियर टू एवरीबडी राइट. चलो आगे चलते हैं. नेक्स्ट केमिकल रिएक्शन देखते हैं. क्या हुआ ऋषि? किस, यस ऋषि मेंटी हो चुका है, मेंटी हो चुका है गाइज, एवरीवन नोज दैट राइट. जो शुरू से हमारे साथ जुड़े हैं सबको मालूम है मेंटी हो चुका है. मैम वी आर क्यूरियस फॉर मेंटी एट 8 PM. यू आर बेस्ट मैम एंड वी आर एंजॉइंग इट. थैंक यू कमलेश, दैट इज सो स्वीट ऑफ यू टू से दैट. मैम आई हैव परफॉर्म्ड दिस एक्टिविटी ऑफ वोल्केनो. करी है ना ये वोल्केनो के वाला, बहुत अच्छे से होता है. उसमें क्या करना, फैंटा यूज करना, तो ऑरेंज कलर का आएगा तो वोल्केनो भी दिखेगा, है ना. वोल्केनो रेड कलर का होता है उसका लावा, इसीलिए फैंटा यूज करना उसमें. थैंक यू सो मच पारुल, थैंक यू गाइज फॉर अटेंडिंग दिस लेक्चर. चलो आगे चलते. मैम लैग आ रहा है मैम. अच्छा अंशिका, कोई और कहता है तो आप कहते हो मस्का लगा रहे हैं, आप कहते हो तो देर इज नो मस्का. शुभ, यस इट इज क्लियर, वेरी गुड गाइज. मैम सच बता दो, हो गई है ना मेंटी या नहीं हुई? नहीं हुई है मेंटी गाइज. माही मेंटी हो चुकी है, मेंटी हमने स्टार्टिंग में कर लिया था. मैम फेवरेट इज बायोलॉजी एंड सेकेंड केमिस्ट्री ऑल्सो आई लाइक इट, वेरी गुड. शबाना हो चुका है मेंटी, मुझे पता है क्योंकि मैं अभी अभी आई हूँ. यस चलो गाइज, नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं. अभी देखो उस वाले रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुई. अभी उस कार्बन डाइऑक्साइड को जब भी हम लाइम वाटर के थ्रू पास कराते हैं ना, तो गाइज लाइम वाटर वैसे कलरलेस होता है, ठीक है. अभी जब इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड पास होती है तो इसका कलर चेंज होकर के क्या हो जाता है, इट्स कलर चेंजेस इनटू वाइट. क्यों? लाइम वाटर क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. जब भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड पास कराते हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्म हो जाता है एंड कैल्शियम कार्बोनेट इज वाइट इन कलर. मे आई कम इन सोफिया? सोफिया, सोफिया ने मेरी डीपी लगा रखी है. सोना मैम स्क्वाड, ये कौन है, ये डीपी है जरूर. मे आई कम इन? डीपी ने मेरी डीपी लगा रखी है, क्या बात है डीपी, थैंक यू सो मच. सोना मैम स्क्वाड, यस मेरे स्क्वाड में सभी बच्चे हैं. ओके गुड गाइज, थैंक यू सो मच फॉर इंक्लूडिंग मी इन योर स्क्वाड. स्क्वाड होता है, स्क्वाड होता है, क्या होता है. मैम आई फॉलो यू इन अन अकेडमी ऐप. थैंक यू ऋषि, थैंक यू सो मच. ये डीपी है ना, हाँ उसने वो किया ना, ये मे आई कम इन वाला, उससे पहचाना मैंने. पहले मुझे लगा था ये सोफिया है, पर शायद सोफिया आज क्लास में नहीं आई है. युग, हाय मैम, हाय माशा, हाय एवरीवन. सो गाइज ये भी क्लियर हो गया, लाइम वाटर विच इज़ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड
जब भी हम इसमें कार्बन डाइऑक्साइड पास कराते हैं तो क्या फॉर्म होता है, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर। ओके गाइज, सो आई होप दिस रिएक्शन इज क्लियर टू एवरी वन। शबाना यू आर ऑल्सो, मैम सोफिया कौन है, एक क्लास में आती है बेटा, एक बच्चा है सोफिया। सो गाइज अभी एक और केमिकल रिएक्शन देखते हैं हम। देखो आयरन सल्फेट का कलर कितना क्यूट एंड ब्लू होता है, दिस इज आयरन, ठीक है आयरन, ये आयरन की नेल हमने डाली किसके अंदर, ब्लू कलर के कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में। अभी जब इसको हम थोड़ी देर के लिए, कुछ मिनट्स के लिए छोड़ेंगे गाइस, तो आप देखोगे ये ब्लू कलर धीरे धीरे किस कलर में चेंज होता है, इट हैज चेंज्ड इनटू लाइट ग्रीन कलर। अभी ये लाइट ग्रीन कलर किसका बेटा, फेरस सल्फेट प्लस कॉपर। ओके सो आयरन जो है, मैम रिमेंबर मी, पलक, यस पलक गुड इवनिंग, ऑफ कोर्स आई रिमेंबर यू। और कौन है गाइज, आई एम नॉट एबल टू सी योर कमेंट्स, लेट मी रिफ्रेश इट वंस, जस्ट गिव मी अ मोमेंट गाइज। यस नाउ आई एम एबल टू रीड, मैम मेरा नाम अरमान है, जब आप कमलेश कहते हो तो आपको लगता है आप मेरे मॉम को बुला रहे हो, आई एम सो सॉरी, आपका यूजर नेम कमलेश है ना। यस मैम, यस मस्का लगा रहे हो तुम लोग अभी मुझे, हैं मस्का नहीं चलेगा गाइस। देखो क्या हुआ, आयरन की नेल हमने डाली कॉपर सल्फेट में तो क्या बना, आयरन सल्फेट, दिस इज SO4, तो बना FeSO4 प्लस कॉपर, ठीक है। सो दिस इज द मैम, ब्लू कलर चेंजेस टू ग्रीन एज अ न्यू सब्सटेंस इज फॉर्म, यस द न्यू सब्सटेंस इज आयरन सल्फेट और फेरस सल्फेट FeSO4। ओके गाइज, मैम टुमारो माई मैथ्स एग्जाम, ओके पलक ऑल द बेस्ट, यस ग्रेट गाइज एंड थैंक यू सो मच गाइज। आई होप आपको भी सारे चैप्टर्स के प्रॉब्लम, सारे चैप्टर्स के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। दिस वॉज लाइक अ क्विक रिविजन फॉर फुल केमिस्ट्री। सो गाइज डिड यू लाइक द टूडेज क्लास, अच्छी लगी आप लोगों को आज की क्लास अटेंड करके, कैसा लग रहा है गाइज, सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं। मैम मुस्का, ओके गाइज कार्तिक मैम, लास्ट सम टॉपिक्स आर लेफ्ट, विच टॉपिक आर लेफ्ट कार्तिक, डू यू वॉन्ट मी टू टेक सम अदर टॉपिक्स एज वेल, क्रिस्टल क्लियर, ग्रेट ग्रेट गाइज। सो गाइज यस वी हैव कवर्ड द फुल सिलेबस इन जस्ट 1 आवर, सब क्लियर हो गया है। 8 बजे मिलते हैं गाइज, यस 8 बजे मिलते हैं हमारे सेकेंड मेंटी के लिए, 8 PM पे होगा हमारा सेकेंड मेंटी, राइट गाइज, राइट ऋषि सेकेंड मेंटी, ओके गाइज चलो 8 बजे मिलेंगे, सी यू एट 8 PM एट ऑन दिस चैनल ओनली, ठीक है बाय गाइज। ओके आई एम स्टिल हियर, आई एम रीडिंग द कॉमेंट्स, एंड करने से 1-2 मिनट पहले आई वुड लाइक टू रीड योर फीडबैक कि डिड यू लाइक इट और नॉट, मैम ऑल चैप्टर्स वर क्रिस्टल क्लियर एंड आई रियली एंजॉयड अटेंडिंग योर क्लास, थैंक यू सो मच, थैंक यू पारुल, ग्रेट बच्चा ग्रेट गाइज। सो वी आर गोइंग टू मीट एट 8 PM नाउ, ठीक है।